महेश जी, आपका फ़ोन आया है। महेश जी, कृपया अपना फ़ोन उठा लीजिए। मिस्टर महेश जी, प्लीज़ पिक अप द कॉल। महेश जी, आप कहाँ पर हैं? आपका फ़ोन की घंटी बहुत देर से बज रहा है। कृपया अपना फ़ोन उठा लीजिए महेश जी। आपको किसी ने तहे दिल से याद किया है। कृपया अपना फ़ोन उठा लीजिए महेश जी। महेश जी, प्लीज़ पिक अप द कॉल।